अल्लाह लेकुम मैं हूं हमक तो अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मल्टी और इस वक्त हम मौजूद हैं नल्तर वैली में और इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो आप कह लें कि बीस सेंटी ग्रेड तक होगा वैसे तो कल जो है दिन का जो था वो मनफी बारह था अभी जो है वो माइनस बीस जा रहा है और ये आप देख रहे हैं हम वापस आ रहे हैं शाम का टाइम हो गया और ये गाड़ी जो है बड़ी स्लो स्लो जा रही है इस वक्त इसको चैन भी लगी हुई है टायरों को और ये बिल्कुल स्लो जा रहे हैं इस वक्त कि अगर ये हमारे साथ जो गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं ये आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं दनान भाई हैं ये बड़े अच्छे माशाल्लाह ड्राइवर हैं और बड़े एक्सपर्ट हैं ये कह रहे थे अभी बता रहे थे कि इस वक्त अगर इसकी ब्रेक लगाई ना तो ये गाड़ी जो है ना ऐसे घूम जाएगी आगे भी जितनी भी गाड़ियाँ हैं वो आपको सामने वो स्क्रीन पे नज़र आ रही है वो बिल्कुल स्लो स्लो जा रही हैं ये गाड़ियाँ है। बिल्कुल ऐसे ही इनकी रफ़्तार बिल्कुल सुस्त कचपे सी रफ़्तार हो गई है इस वक्त हमारी भी और आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं हम अभी जाएंगे हम गिलगित जाएंगे जी गिलगित जाएंगे जाएँगे नीचे हाँ नॉर्मल जाएंगे हम वहाँ से हमारी जो गाड़ियाँ खड़ी हैं कोस्टर खड़ी है वहाँ पर वहाँ से हमने उनको ज्वाइन करना है और ये देखें उधर ऊपर तो बड़ी ठंड थी अभी गाड़ी में हीटर चलाया हुआ है और इस वजह से जो है ना काफ़ी हमारे शूज़ मेरे तो बिल्कुल जो है वो गीले हो गए हैं और सॉक्स भी और दूसरा आपको पता है हमारा बड़ा लॉस हुआ है इस वक्त ब्राउन हमारा उधर जो है अंदर ही रह गया तो उधर जो दस्तों के ऊपर रह गया वो उसका मे भी हो के मिल जाए तो ये अभी हम आए हैं रास्ते में कई दफ़ा हम गिरे हैं और ये जो है ना हमारे साथ मालिक भाई हैं लाहौर से हैं ये इनको बड़ा शौक था हमें ले कर गए हैं सुनाओ लेबर को देखने के लिए वो बिल्ली का बड़ा बच्चा इन्होंने दिखाया हमें तो अभी वापस निकले हैं इंशाल्लाह देखते हैं आगे ये आपको हम दिखा रहे हैं अपने मनाजर यहाँ के और बड़ा ही मुश्किल ट्रैक है ये और जो वॉकिंग ट्रैक था वो भी बड़ा मुश्किल था और अभी जो जीप वाला है वो भी बहुत टफ है वो देखें वो गाड़ियाँ वहाँ पर रुक गई हैं ये रुकी हैं गाड़ी है। हमारी गाड़ी भी इस वक्त हम भी रुके हैं कि वो गाड़ियाँ आगे जाएँ तो फिर हम भी आगे निकलेंगे बहुत ही मुश्किल ट्रैक है ये बड़ा ये देखें इधर पे ये काफ़ी ये देख लें हाँ ये देखें ये बड़ा ही मुश्किल ट्रैक है अभी आस्ता आस्ता वो गाड़ियाँ भी जा रही हैं हम भी जा रहे हैं आस्ता आस्ता तो इन अल्लाह खैर करेगा पहुँच रहे हैं सारे ये सारी जो आपको रोड नज़र आ रही है ना ये नीचे बर्फ़ है बर्फ बिल्कुल जमी हुई है तो ये जो ऊपर जो चैन चढ़ाया हुआ है ना उसके बावजूद जो है ना जैसे गाड़ी मूव हो जाती है ब्रेक लगाने से ये ब्रेक नहीं लगा रहे बिल्कुल इन्ह फोर बाई फोर भी या टू बाई टू हाँ स्पेशल इनने किया हुआ है ये गाड़ी कौन सी है उदनान भाई चीज है गाड़ी है जनाब और अच्छी गाड़ी है हम तो उधर काफ़ी गाड़ियाँ खड़ी थी आपको मेरी स्क्रीन पे दूसरी गाड़ियों का भी व्यू नज़र आ रहा होगा तो हमें ये गाड़ी पसंद आई थी इस पर हम बैठे हैं तो इस पर आए हैं बड़ी अच्छी गाड़ी लगी थी ये हमें इसकी लुक भी अच्छी है और उदनान भाई भी बड़े अच्छे हैं ये आप देख रहे हैं ये गाड़ी वो आगे भी हमारे एक गाड़ी है वो कौन सी गाड़ी है, तो है? जे बिल अच्छा भी। <laughs> ये दिनान भाई के चचा हैं जो आगे जो गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं ये देखें बिल्कुल स्लो चला रहे हैं यहाँ पे बस एहतियात की जरूरत होती है बड़ी तो यहाँ पे जो मेरे साथ जो भाई आए हुए हैं ये आपको पीछे नजर आ रहे हैं मैं तो कोशिश करता हूँ लाइट लाइट नहीं है हाँ ये लाइट में नजर आ रहे हैं पीछे फैमिली भी है वो भी भाई है बड़े अच्छे भाई हैं तकरीबन तो जो है ना हमारे सारे जितने भी कोलीग्स हैं सारे ही बड़े अच्छे हैं अक्टूबर के लिए आए हुए हैं और ये इस वक्त देख लें वो गाड़ी हमने गाड़ी रोक ली है तो ये ऐसे ही जा रहे हैं जो काफ़ी लंबा ट्रैक है तो आपने हमें बताना है कि कमेंट में कि आपको ये खतरनाक ड्राइविंग और ये नलतर वैली का सफ़र आपको कैसा लगा बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़